पटेल ऑटो गैरेज में आपका स्वागत है। ये देखो सेंट्रो है ये, उसमें चेक इंजन लाइट नहीं आ रही। देखो चेक इंजन लाइट नहीं आ रही है, उसमें ये प्रॉब्लम है। ये देखो चेक इंजन लाइट नहीं आ रही है, उसका हम डायग्नोसिस करेंगे आज। ये उसका एसीएम है, ये हमने एसीएम भी खोला है और उसके रिले है ये मेन रिले और ये फुल पंप का रिले। हम चेक करते हैं कि प्रॉब्लम क्या है, चेक इंजन लाइट क्यों नहीं आ रही। पहले तो मैंने फ्यूज़ चेक कर लिया सभी, एक बार मैं दिखाता हूँ आगे। ये हमने फ्यूज़ चेक किए, ये चेक इंजन का फ्यूज़ है, ये हमने चेक किया तो वो एकदम परफेक्ट दिखाया। ये मेरा टेस्ला में है, देखो ये अर्थिंग में लगाया है, ये अर्थिंग में। और हम देखो ये पावर आ रहा है, हम चेक करेगा। चाबी ऑन है, चाबी चालू कर। ये चाबी चालू करने पे यहाँ पे पावर आना चाहिए। ये देखो ये जला ना, ऐसा यहाँ पे पावर आना चाहिए, पर ये पावर नहीं आ रहा है। देखो सही है। हाँ, अब ये हम निकाल के एक बार चेक कर लेते हैं। ये चेक इंजन का फ्यूज़ है, गलत है। ये चेक इंजन लाइट का फ्यूज़ है और ये लाइट का होगा। ये देखो ये परफेक्ट है, इसमें लाइट आ रही है। चेक इंजन लाइट का ये फ्यूज़ है, अभी तक परफेक्ट दिखा रहे हैं, पावर आ रहा है, सभी कंप्लीट है। अब अंदर जाएगी और मीटर में देखेगी चेक इंजन लाइट आ रही है क्या। ये मैंने फिर सब फ्यूज़ चेक कर लिए है, परफेक्ट है। बैटरी भी उसकी फुल है चार्ज। अब अंदर जाते हैं, ये देखो अंदर पेट्रोल पंप में इसकी लाइट आ गई है और उसमें चेक इंजन लाइट नहीं आ रही। देखो अब हम चेक करेंगे, पहले तो चाबी चालू बंद करके देखेंगे। ये देखो हमने चेक किया, ये मेन रिले है उसका, ये 5 पिन रिले है और ये फुल पंप का रिले है 4 पिन। तब हम चाबी चालू करके देखो। ये देखो इसकी पूरी वायरिंग है, ये देखो इसकी पूरी वायरिंग है। देखो उसमें चेक इंजन लाइट नहीं आ रही है। तब पहले रिले चेक करेगी कि ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। मेन फ्यूज़ तो ओके है ईसीयू का। चाबी चालू कर, बंद करके चालू कर। रिलेटर टक टक कर रहा है, ओके बता रहा है। अभी तो बाहर भी नहीं कर रहा है। एक बार पावर निकल चेक कर देते हैं। टेस्ट लैम्प ला, ये मैंने टेस्ट लैम्प लाया है। देखो ये अभी चेक कर गया, ये मैन आ रहा है, ये मैन आ रहा है और ये तीनों में मैन आ रहा है और उसमें भी मैन आएगा। 3 में तो मैन आ रहा है, चारों 4 में मैन आ रहा है। रिले तो ऑपरेट हो रहा है चालू बंद करने पे चाबी। देखो चाबी बंद कर। डायरेक्ट मैन बोलोगे। ये हमने चाबी बंद की, चाबी बंद की है। ये है ये चाबी वाला, उसमें हम लगाते हैं। चाबी चालू कर। ये देखो चाबी चालू करने पे रिले ऑन हो रहा है। चाबी बंद कर, चालू कर। ये ऑन हो रहा है। अभी फुल पंप में दिखेगी कितनी मैन आ रही है। एक मैन आ रहा है फुल पंप में, दूसरा भी मैन आ रहा है, उसमें पावर निकलना चाहिए। वो चाबी चालू बंद कर। उसमें अर्थिंग नहीं आ रहा है, देखो इस वाले में अर्थिंग आना चाहिए। टेस्ला में रख देता हूँ, इसमें अर्थिंग आना चाहिए इसमें, और वो बाहर नहीं आ रहा है। मेन रिले एकदम ऑपरेट हो रहा है। ये देखो मेन रिले 5 पिन रिले है, वो ऑपरेट हो रहा है। और देखो होंडा का है दोनों, ओरिजिनल रिले 5 पिन रिले ऑपरेट हो रहा है, पर ये वो नहीं हो रहा है फुल पंप का रिले। अब हम वायरिंग चेक करेंगे। चेक लाइट नहीं वर्क कर रहा है।
चेक लाइट नहीं आ रही थी, वो एसीएम का पार्ट नंबर है कैफिको एसीएम लगा है। देखो हमने ये सब कुछ चेक कर लिया खोल के, ये एसीएम थे जो वायर निकल दिए वो वहाँ पे आके फोल्ड हमको मिला। ये देखो सॉकेट इसमें बराबर लगे हैं, यहाँ पे भी बराबर लगे हैं, पर यहाँ पे आके देखो ये सॉकेट जैसे निकालेंगे ना, ये देखो इसमें एकदम परफेक्ट दिखेगा, पर उसमें देखो ये ख़राब हो चुका है ना, पीला पीला हो गया है, वो एकदम ख़राब हो चुका है। इसमें से वायर भी निकल गया देखो। और एक ये साइड है, ये पीछे के साइड से बराबर दिखेगा। ये देखो पीछे भी पीला पीला हो गया, कुछ खार बच गया है, इसलिए प्रॉब्लम आ रहा है। इस तरफ पे देखो ये हमने एक वायर तो डायरेक्ट लगा के चेक कर लिया पहले। ये वायर कहाँ गया? ये वायर एक वायर तो हमने डायरेक्ट लगा के पहले चेक कर लिया, जो ये कटा है ना, वो ये वायर ये हमने डायरेक्ट करके पहले देख लिया है। वो वहाँ पे ये निकल गया था वायर, इसलिए हमने डायरेक्ट करके देख लिया है वायर। देखो ये वायर हमने डायरेक्ट यहाँ से यहाँ 1 मिनट में जॉइंट कर देता हूँ पहले। ये हमने वायर लगा दिया है, ये तो कंप्लीट हो गया, पर दूसरा वायर देखो, ये दूसरा वायर ये भी ख़राब है। देखो जैसे ऐसे निकलेगा ना, वहाँ से वायर ही निकलेगा पूरा ये सॉकेट में से। देखो ये हम ये भी वायर डायरेक्ट कर देते हैं। दूसरा वायर कहाँ है? वो देखो ये भी वायर एक है, यहाँ पर देखो ये वायर लगा है, वो भी डायरेक्ट करेंगे। ये अब चेक इंजन लाइट देखेंगे क्या आ रही है क्या नहीं आ रही। डायरेक्ट कर लेते पहले। ये हमने लगा दिया है, अब हम सॉकेट लगाएंगे। पहले एक बार चेक कर लेते चेक इंजन लाइट आ रही कि नहीं आ रही। ये देखो हमने लगा लिया सॉकेट। अब हम मीटर ये देखो चाबी चालू कर। ये देखो अभी चेक इंजन लाइट आ गई। देखो ये नहीं आ रही थी पहले, अब सेल मार के देखेंगे। अब सेल मार के देखेंगे चालू हो रही है। और ये देखो गाड़ी कंप्लीट चालू हो गई अभी तो। ये देखो कंप्लीट आवाज़ कर रही है, चालू हो गई। अब हम फ्यूज़ निकाल कर रिले एक फ्यूज़ निकाल के देखेंगे चेक इंजन का बंद होती है। ये देखो ये निकालने पे गाड़ी बंद हो जाती है। ये मेन फ्यूज़ है चेक इंजन लाइट का, वो कंप्लीट है फ्यूज़। अभी हमने डाला नया, तो प्रॉब्लम यहाँ पे था कि चेक इंजन लाइट नहीं आ रहा था, तो उसकी वायरिंग हमने पूरी खोली। पहले रिले चेक किया 5 पिन और सभी, और रिले भी एकदम ओके थे। यहाँ पे उसका वायर भी देखा, पूरा वायर वो सॉकेट निकाल के अंदर कुछ खराब तो नहीं हो गया। ऐसे हमने चेक किया, पूरा एकदम परफेक्ट था। उसमें एक वायर के लिए यहाँ पे लाइट नहीं आ रही थी, ये भी वायर हम जॉइन कर लेंगे। गाड़ी ओके चालू हो गई है परफेक्ट। अब हम सभी पैक करके गाड़ी को ट्रायल लेंगे, उसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट में। थैंक यू बाय। एक बार फिर से चालू करके दिखाएंगे। देखो चेक इंजन लाइट आ गई, एकदम परफेक्ट चालू हो गई। एक बार फिर बंद करते हैं। बंद की हमने, ये चालू की, चालू हो गई। देखो कंप्लीट चालू हो रही है, कुछ नंबर बिंबर से नहीं ले रही, परफेक्ट चालू हो रही है। देखो बंद करी, मैंने बंद किया है, ऑन किया, फुल पंप मोटर चली। अब मैं सैन मारूंगा, ये देखो कंप्लीट। वीडियो थैंक यू बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।